एक गांव में एक आलसी चूहा रहता था जो कभी अपना खाना खुद नहीं लाता था। एक दिन उसने पास में रहने वाली चतुर बिल्ली से दोस्ती कर ली। बिल्ली ने कहा, हम दोनों मिलकर खाना इकट्ठा करेंगे। चूहा खुश होकर मान गया। जब भी बिल्ली खाना लाती, चूहा आधा आधा खा जाता। धीरे धीरे बिल्ली को शक हुआ। एक दिन बिल्ली ने दूध में नींद की दवा मिला दी। चूहा पीते ही सो गया। बिल्ली ने उसे उठाकर जंगल में छोड़ दिया। चूहा जागा तो बोला, अब समझ आया, मुफ्त का खाना बहुत महंगा पड़ता है।